Hello students, welcome to BIMD YouTube channel. So students, this is a lecture for BBA final year and the subject name is Goods and Services Tax. Today we will discuss about what is the infrastructure of GST and what is the impact of GST on business. So आज हम ये टॉपिक डिस्कस करेंगे कि GST का इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है और GST का कि बिजनेस पर क्या इंपैक्ट पड़ा है. Taxing on goods and services tax, GST की फुल फॉर्म है goods and services tax, has been one of the most important tax reforms of modern India. ये हमारा modern और one of the most or latest tax reform है हमारे इंडिया का. And since its introduction is on 1st July 2017, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ first introductory lecture में कि ये इंडिया में कब आया, that is from July 1, 2017. The issue of compliance has been in the limelight as GST's success depends on timely compliance. GST calls for digital transformation as technology, specifically tax automation, has been a key factor to meet compliance requirements. GST basically किस लिए आया, it is for digital transformation and इसमें hence क्या किया गया, हम technology, updated technology इसमें की है, बस basically किस field के technology और updated use की गई है, for tax automation has been a key factor to meet compliance requirements. The main advantage of a technology driven system is that it is easier to detect the anomaly earlier. और ये technology या automation tax automation system को या latest technology use करने से हमें बहुत सारे benefits हैं, बहुत सारे benefits आप mention कर सकते हैं. GST requires a host of compliances from passing accounting entries to GST computation to return things. GST में सभी तरीके के works कर सकते हैं, जैसे हमें accounting entries भी करनी है, GST computation करना है या कोई return file करनी है. Apart from invoice matching, businesses need to ensure that not only do they file their own returns and pay their own taxes on time, but that any other firms with which they do business do so as well. अब businesses को भी अपना online returns file करनी है, tax pay करना है, तो वो सारी चीजें बहुत easily GST के थ्रू किए जा सकते हैं. If other firms fail to file or make payments on time, payments such as अगर कोई भी firm timely payment नहीं करती, timely tax pay नहीं करती, file नहीं करती payments के लिए, तो जिस तरह की कैसी payment, जैसे कि input tax credits will not be available to the businesses. तो उस तरीके के business या firms को input tax credit की जो facility government ने दी है वो उन्हें available नहीं होगी. And both firms would incur substantial financial losses. और ऐसे जितनी भी firms हैं उन्हें financial losses bear करने पड़ सकते हैं. Numerous extensions were filed in 2018 due to painstaking procedures and issues with online utilities. Many of the requirements for filling returns were not clear, which also led to confusion for businesses. अब कुछ ऐसे भी problems आई हैं online GST file करने के लिए, payment करने के लिए, जिसकी वजह से कुछ confusions रहे, जिसकी वजह से कुछ businessman से businesses timely pay नहीं करता. The new return filling system, अब new return filing system आया है. GST Council has approved sweeping changes to the tax return filing system. GST Council क्या है, ये मैं आपको already बता चुकी हूँ. तो GST Council में approve कर दिया गया है कि tax return filing system को change किया जाए with a simplified returns format expected to be rolled out in April 2019. और उसको और simplified किया जा सके जिससे businesses या firms उसे easily अपने returns को file कर सके और उसे और simplify करने का कदम कब उठाया गया. The start will be taken in April 2019. This may be delayed however due to general elections as well as extensive testing procedures to ensure the system performs as expected. और यहाँ पर ये जो late हुआ है, delay हो रहे हैं, delay हुए हैं, किस वजह से हुए हैं? Basic reason is of general elections by which they are delayed this process. The draft plan of the new return filing system calls for first releasing a prototype of the software which will be connected to a small server followed by a release of media version. तो ये उसके बारे में भी रखा है कि वो new filing system जो है उसका software किस टाइप का है, उसमें क्या क्या चीजें हैं. The GST network, that is GSTN. GSTN मतलब GST network. GST is goods and services tax and for network. The return filing system and IP
backbone of the gigantic tax reform was required to process as many as 3.5 billion invoices in each month. The entire infrastructure is not accessible to customers. Although the GST Council knew there would be a large number of transactions, the server was still not prepared to take such an overwhelming number of returns. और ये भी साथ में बताया गया कि जीएसटी काउंसिल को ये भी बताया कि बहुत लार्ज नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन्स हैं जो हमें करनी होती हैं, प्रिपेयर करनी होती हैं और उसके लिए स्टिल आर सर्वर इज नॉट वेरी मच प्रिपेयर्ड. विद न्यू लीडरशिप इन द जीएसटी एंड अथॉरिटी बिजनेसेस थ्रू आउट इंडिया आर एंटीसिपेटिंग एन इम्प्रूव्ड आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर इन 2019 जस्ट टू अलाउ फॉर मोर एफिशिएंट जीएसटी कंप्लायंस. अब न्यू जीएसटी एंड अथॉरिटी के बिजनेसेस के लिए ऑल ओवर इंडिया में बिजनेसेस के लिए इम्प्रूव आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर लाया गया जिससे जो भी प्रॉब्लम्स अभी तक बिजनेसेस फेस कर रहे हैं रिगार्डिंग जीएसटी तो उसको सॉर्ट आउट किया जाए इन 2019. अंडर द न्यू सिस्टम इट इज लाइकली दैट टैक्स पेयर्स विद एन एनुअल टर्नओवर ऑफ मोर देन इंडियन रूपी 5 करोड़ विल नीड टू फाइल ओनली 1 मंथली रिटर्न. तो उस न्यू सिस्टम के अंदर बताया गया है कि जो भी टैक्स पेयर्स हैं अगर उनकी एनुअल टर्नओवर इंडियन रुपीज के हिसाब से 5 करोड़ से ज्यादा है तो उन्हें जरूरत है तो उन्हें मंथली रिटर्न फाइल करनी होगी. विद एन एनुअल टर्नओवर इज लेस देन इंडियन रुपी 5 करोड़ कैन ऑप्ट फॉर क्वार्टरली फिलिंग और जिनकी एनुअल टर्नओवर 5 करोड़ से कम है इंडियन रुपीज के हिसाब से वो मंथली की जगह क्वार्टरली भी फाइल कर सकते हैं. रेगुलर क्वार्टरली जीएसटीएफ फाइल कर सकते हैं और द जीएसटीआर सुगम और जीएसटीआर सहज रिटर्न को फाइल कर सकते हैं. फर्दर मोर द न्यू सिस्टम विल रिक्वायर एचएसएन डिटेल्स विच वर नॉट मैंडेटेड अंटिल नाउ. विद दिस इंफॉर्मेशन द गवर्नमेंट विल बी अ बेटर पोजीशन टू एनालाइज डेटा एंड पिनपॉइंट इंडस्ट्री वेयर दे हैव अ वेरी ह्यूज सप्लाई इनपुट बट आर नॉट प्रोपोर्शनली showing production output. तो गवर्नमेंट को भी हेल्प मिलती है इस तरीके से लेटेस्ट अपडेशन से टेक्नोलॉजी को यूज करने से जिससे गवर्नमेंट इजिली उस डेटा के थ्रू इजिली इंडस्ट्रीज को पिन पॉइंट कर सकती है जहां पर ह्यूज सप्लाई ऑफ इनपुट है बट उनका प्रोडक्शन या आउटपुट में उस तरीके से उसको शो नहीं किया गया. अब आता है इनवॉइस मैचिंग. जीएसटी हैड बीन सीज एज अ रेमेडी फॉर टैक्स इवेजन. जीएसटी एक रेमेडी है टैक्स इवेजन के लिए. टैक्स इवेजन क्या? टैक्स इवेजन इज टैक्स की चोरी करना इज टैक्स इवेजन. हाउएवर सिंस इनवॉइस मैचिंग वाज पुट ऑन होल्ड दिस पर्पस हैड नॉट बीन रियलाइज्ड सो फार. टू डेट रिटर्न फाइलिंग इन जीएसटी हैज बीन कंफर्म्ड टू समरी रिटर्न्स दैट इज जीएसटीआर 3D एंड डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाई जीएसटीआर 1. तो हमें जो भी जीएसटी के रिटर्न फाइल करने हैं अगर हमें समरी रिटर्न फाइल करनी है तो हम जीएसटीआर 3D फॉर्म यूज करेंगे और आउटवर्ड सप्लाई के लिए जीएसटीआर 1. द न्यू रिटर्न फाइलिंग सिस्टम हैज बीन मेड इन सिंपल विथ 2 मेन टेबल्स. इसको सिंपल बनाया गया जो नया रिटर्न फाइलिंग सिस्टम है मेन 2 टेबल्स के थ्रू 1 फॉर रिपोर्टिंग आउटवर्ड सप्लाई एंड 1 फॉर अवेलिंग इनपुट टैक्स क्रेडिट. एक आउटवर्ड सप्लाई के लिए और एक अवेलिंग इनपुट टैक्स क्रेडिट बेस्ड ऑन इनवॉइसेस अपलोडेड बाय द सप्लायर. जो भी इनवॉइसेस अपलोड की जाएगी सप्लायर के थ्रू उसी पर ही गवर्नमेंट इनपुट टैक्स क्रेडिट की फैसिलिटी देती है. इन्वॉइसेस कैन बी अपलोडेड बाय द सेलर एट द टाइम ड्यूरिंग द मंथ और सेलर भी इन्वॉइसेस को अपलोड कर सकता है विद इन द मंथ. दीज इन्वॉइसेस कैन बी व्यूड एंड लॉग्ड बाय द बायर इन ऑर्डर टू अवेल इनपुट टैक्स क्रेडिट. और जब इन्वॉइसेस अपलोड हो जाएंगे तो बायर उसके थ्रू इनपुट टैक्स क्रेडिट की फैसिलिटी ले सकता है. वंस द इन्वॉइस इज लॉग्ड बाय बायर इट विल बिकम द कंफर्म्ड लायबिलिटी ऑफ द सेलर. और एक बार बायर ने उसको लॉक कर दिया तो वो कंफर्म लायबिलिटी है सेलर की. This mechanism will ensure that a large part of the return is automatically filled in with information from invoices previously uploaded by the buyer and seller, thereby making the entire process less cumbersome. Once invoice matching is established in the coming year, with the new GST system, tax evasion can perhaps be taken care of. Ab aata hai accounting. Businesses will need to adopt robust technology solutions to meet their end-to-end GST requirements. The process-oriented system of GST requires businesses place an emphasis on updating their accounting system as proper recording of transactions and uploading invoices on time and accurately with the e-compliance under GST.
our businesses can be the new technology for Dr. Nazari or your digital integrated solution hai, GST requirements ko fulfill karne ke liye, basically process oriented system hai, jisme GST jo hai businesses ke liye kya required hai, time and accounting system ko update karna, proper recording karna, transactions ki invoices ko upload karna, jisse GST process easy ho jaye. So, iske through ho bhi possible. Then, change in refund filing, new GST system ke through, GST जो हमने फाइल किया है उसके लिए अगर हमने रिफंड के लिए भी क्लेम किया है उसमें कुछ चेंजेस हैं दैट कैन आल्सो बी बिकम वेरी इजी देन कंप्लायंस रेटिंग सिस्टम 2019 वी एक्सपेक्ट द कंप्लायंस रेटिंग सिस्टम टू फाइनली गिव इट अ गुड जीएसटी रेटिंग इन समथिंग एवरी बिजनेस इज एंडेबल टू अचीव एज इट विल एनेबल बिजनेसेस टू टेक एडवांटेज ऑफ वेरियस बेनिफिट्स इंक्लूडिंग फास्टर रिफंड्स एंड लेस पुश वी कैन एंटीसिपेट दैट टेक्नोलॉजिकल सेटअप ऑफ सेटअप फॉर रेटिंग इन फाइनली तो कंप्लायंस रेटिंग सिस्टम के लिए भी स्टेप्स उठाए जा रहे हैं इसको भी और इजियर एंड कंफर्टेबल बनाने के लिए देन इम्पैक्ट ऑन स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस जीएसटी का क्या इम्पैक्ट रहा या न्यू सिस्टम का क्या इम्पैक्ट रहा अ लार्जर पोर्शन ऑफ स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस विल बी कवर्ड बाय जीएसटी एज द एग्जेम्पशन लिमिट प्रपोज हैज बीन फिक्स्ड एट ₹20 लाख फॉर ऑल इंडिया तो इसलिए एग्जेम्पशन लिमिट बना दी गई है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए दैट इज ₹20 लाख फॉर ऑल इंडिया एक्सेप्ट फॉर नर्दर्न स्टेट्स वेयर द थ्रेशोल्ड लिमिट हैज बीन फिक्स्ड इवन लोअर और जितने भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहां पे इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट रहेगी 10 लाख देयर इज रेटिंग हाउएवर फॉर द एसएमई स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस एसएमई सेक्टर इज दैट रेजिस्ट्रेशन बिजनेसेस विद टर्नओवर ऑफ रुपीज 1.5 करोड़ एंड बिलो वुड सोली बी असेस्ड बाय द स्टेट्स फॉर द अबव तो ये कुछ जीएसटी के थ्रू मुझे रिलैक्सेशन मिली है हाउ एसएमईज विल बी अफेक्टेड बाय जीएसटी ये दे रखा है इन एक्साइज एरिया का मिनिमम एग्जेम्पशन कितनी दे रखी है 1.5 करोड़ फॉर मैन्युफैक्चरर्स के लिए विच हैज बीन सब्सटेंशियली रिड्यूस्ड टू 20 लाख जो आप 20 लाख है कैन कवर अ मेजर पोर्शन ऑफ एसएमई जीएसटी ब्रैकेट ये सारी चीजें दे रखी है इसके अलावा पहला तो वाइटर बेस है एसएमईज के लिए एसएमईज पर विल बी इफेक्टेड बाय जीएसटी जीएसटी से एसएमईज कैसे इफेक्टेड पहला वाइडर बेस के लिए एसएमईज को दूसरा इंक्रीज कस्टमर बेस देन इंडिया फॉर स्टार्टअप्स इन जीएसटी रिजीम बिफोर जीएसटी न्यू बिजनेस हैज टू कंटेंड विद टैक्स रिलेटेड अर्लियर विच रिस्ट्रिक्टेड द यूज ऑफ डूइंग बिजनेस पहले बिजनेस करने के लिए बिजनेस वालों को थोड़ा टफ प्रोसेस था अब जीएसटी के थ्रू वो इजियर हो गया है क्योंकि पहले डायरेक्ट था और भी बहुत सारे टैक्सेस थे नाउ जीएसटी इज वन नेशन वन टैक्स एंड सिंगल पॉइंट रजिस्ट्रेशन है पहले हमें अलग अलग चीजों के लिए रजिस्ट्रेशन कराने होते थे अब ऐसा कुछ नहीं है पहले हमें एंटरप्राइजेस को करेंटली क्या करना था अथॉरिटी सर्विस टैक्स अथॉरिटी या अदर लोकल अथॉरिटी विच इंक्रीज देयर टाइम नाउ वी कैन रजिस्टर फॉर जीएसटी जीएसटी इज अ स्टैंडर्डाइज प्रोसीजर देन इंटीग्रेशन ऑफ मल्टीपल टैक्सेस सभी टैक्सेस अलग अलग ना देखे हमने एक ही टैक्स बना दिया दैट इज जीएसटी नो सेपरेट डिस्टिंक्शन इन सेल्स एंड सर्विस तो ये भी यहाँ पे हो गया इनपुट टैक्स क्रेडिट की फैसिलिटी दे दी गई जीएसटी के थ्रू सो दिस इज ऑल इन जीएसटी जो न्यू सिस्टम आया है हम जितना भी न्यू सॉफ्टवेयर के थ्रू कर रहे हैं जो भी लेटेस्ट कर रहे हैं दैट ऑल कम्स अंडर दिस तो दिस इज द इम्पैक्ट जीएसटी का इम्पैक्ट क्या पड़ा बिजनेस पे वो पड़ रहे हैं एसएमईज पे क्या पड़ा वो सारी चीजें हमने पढ़ी और जीएसटी का इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है दिस ऑल वी कैन डिस्कस टूडे आपको ये नोट्स आपके पास आ ही जाएंगे सो दिस इज ऑल फॉर टूडे एंड थैंक यू हैव अ नाइस